कि आपको भी ऐसी मैसिव वेल्स चाहिए और अपने बाइसेप को एक्सप्लोड करना है तो ये वाली एक्सरसाइज आप अपनी रूटीन में फिक्स कर लेना। पहला सेट लेना है बाइसेप बारबेल कर्ल, इसके 4 सेट लेंगे, लास्ट सेट ड्रॉप रहेगा, रेपिटेशन रहेगी 15, 8, 12, 6। लाइट वेट नहीं, कंट्रोल्ड एंड हैवी, जैसे आप देख सकते हैं। सेकंड सेट रहेगा आपका प्रेशर डंबल प्लस क्लोज ग्रिप सुपर सेट रहेगा, रेपिटेशन रहेगी 15, 8, 6। थर्ड सेट लेना है आपको बैंड ड्रॉप एक्सटेंशन, इसके 3 सेट रहेंगे, लास्ट में ये भी ड्रॉप रहेगा, रेपिटेशन रहेगी 15, 10, 6। फोर्थ सेट लेना है आपको स्पाइडर कर्ल, इसके 3 सेट रहेंगे, रेपिटेशन रहेगी 12, 10, 6। और लास्ट सेट लेना है आपको हैमर बोथ आर्म प्लस बैक डिप्स, ये सुपर सेट रहेगा, रेपिटेशन रहेगी 15, 8, 6, 10। और इस वीडियो को सेव कर लो और आप अपनी से रूटीन में ज़रूर ऐड करो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो फॉलो भी कर लेना।